हेलो गाइस। तो वैलेंटाइंस डे का मौका है तो कुछ स्पेशल बनाएंगे। कल वाली अगर आपने मेरी रेसिपी नहीं देखी तो प्लीज़ देखें। रोज़ मोमोज़ बनाए थे, बहुत डिफरेंट है, बहुत टेस्टी, बहुत मज़े के। तो आज भी कुछ डिफरेंट हार्ट शेप में बनाएंगे ताकि जो किसी को हम अपने प्यार का इजहार करें तो बड़ा उसका भी दिल खुश हो जाए। तो ये इस इतनी ज़बरदस्त स्नैक्स की रेसिपी आपके लिए लेकर आई हूँ कि आप लोगों ने बस देसी चीज़ को ना थोड़ा सा ज़्यादा ऐसे एक्सपेंसिव कर देना, बहुत ज़बरदस्त लगेगा। तो ये देखें, इतने मज़ेदार हमने जो है, जो मुरमुर के लड्डू होते हैं या मरुंडा होता है, उसको हमने डिफरेंट शेप दे दी है। तो आप लोगों ने मेरी रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना है। और अगर आपको मेरी रेसिपी ये अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब किए बगैर आप लोगों ने नहीं जाना। तो ये यम्मी सी रेसिपी आपके लिए हाजिर है। तो प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़